हेलो दोस्तों, मैं हूँ रीता सक्सेना। साईं किड्स स्टडी में आपका स्वागत है। मैंने कल W फॉर वॉच तक पढ़ाया था। आज मैं पढ़ाऊँगी X फॉर एक्सरे, Y फॉर याक, Z फॉर जेब्रा। अब मैंने सबसे पहले पिक्चर बनाई है X फॉर एक्समस ट्री। जी, मैंने एक्समस ट्री बनाया है। देखिए, एक्समस ट्री बहुत सुंदर लगता है देखने में। ये एक्समस ट्री बनाया है मैंने। और एक्समस ट्री बच्चों हम लोगों को कब दिखता है? 25 दिसंबर को हम लोग देखने जाते हैं इसको। ये बहुत अच्छे से सजाया जाता है। इसमें काफ़ी फ्रूट्स वगैरह, टॉफ़ियाँ लगाई जाती हैं। ये हमारा है एक्स फॉर एक्सरे, एक्स फॉर एक्समस ट्री, एक्स फॉर एक्सरे, एक्स फॉर एक्समस ट्री, एक्स फॉर एक्सरे। वाई फॉर, ये हमने बनाया है यो-यो, यो-यो। वाई फॉर यो-यो, इसमें एक धागा सा लगा रहता है। वाई फॉर यो-यो, वाई फॉर यो-यो, वाई फॉर याक, वाई फॉर यो-यो, वाई फॉर याक। इसके बाद जेड फॉर जीरो बनाते हैं। अल्फ़ाबेट में जीरो, जेड फॉर जीरो बनाया है मैंने। और काउंटिंग में लास्ट में सब में जीरो आता है। 1 0 2 0 3 0 ऐसे करके जेड फॉर जीरो मैंने बनाया है। एक्स फॉर एक्समस ट्री, एक्स फॉर एक्सरे, वाई फॉर यो-यो, वाई फॉर याक, जेड फॉर जीरो, जेड फॉर जेब्रा। ओके बच्चों, अब मैं आपको शुरू से अल्फ़ाबेट दिखाती हूँ। अब आपकी अल्फ़ाबेट कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद सबसे पहले ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर डक। इसके बाद आती है ई फॉर एग, एफ फॉर फिश, जी फॉर गन, एच फॉर हैट, आई फॉर आइसक्रीम, जे फॉर जग, के फॉर काइट, एल फॉर लैम्प, एम फॉर मैंगो, एन फॉर नेस्ट, ओ फॉर आउल, ओ फॉर ऑरेंज, पी फॉर पीकॉक, क्यू फॉर क्यूल, आर फॉर रैबिट, एस फॉर सन, टी फॉर टाइगर, टी फॉर ट्री, यू फॉर अम्ब्रेला, वी फॉर वैन, डब्ल्यू फॉर वॉच, एक्स फॉर एक्समस ट्री, वाई फॉर यो-यो और जेड फॉर जीरो। अब मैं इसके आपको डबल करके बताऊंगी। ए फॉर एप्पल, ए फॉर आंट, बी फॉर बॉल, बी फॉर बैट, सी फॉर कार, सी फॉर कैट, डी फॉर डक, डी फॉर डॉग, E for elephant, E for egg, F for fish, F for flag, G for gun, G for god, H for hat, H for hen, I for ice cream, I for ink pot, J for jug, J for joker, K for kite, K for king, L for lamp, L for lion, M for mango, M for monkey, N for nest, N for nose, O for orange, O for owl, P for peacock, P for parrot, Q for quail, Q for queen, R for rabbit, R for rat. S for sun और S for ship, T for tree, T for tiger, U for umbrella, U for uniform, V for van, V for van, V for violin, vulture, W for watch, W for wolf,
ओके बच्चों, एक्स फॉर एक्समस ट्री, एस फॉर एक्सरे, वाई फॉर योयो, वाई फॉर याक, जेड फॉर जीरो और जेड फॉर जेब्रा। ओके, अल्फ़ाबेट आपको पूरी मैंने करा दी कंप्लीट। अगर आपको कोई समस्या लग रही हो, आपको कोई प्रॉब्लम हो, आप हमें अवश्य बताएं। मैं आपको अच्छे से लिखना पढ़ना सिखाऊंगी। मैं छोटे से छोटे बच्चों को जल्दी से लिखना और पढ़ना दोनों चीज़ें सिखा देती हूँ। मैं आप सभी से ये कहना चाहूँगी कि आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में डिस्क्राइब करें। अगर कोई वीडियो आपको प्रॉब्लम दे रही हो, आपको नहीं समझ में आ रही हो, तो आप ज़रूर हमें शेयर करें। ओके, थैंक्स।